नेहा, ज्योति, हिकअप्स या हिचकी आने का क्या रीजन है? जब हम बहुत जल्दी खाना खाते हैं तब हिचकियाँ आनी शुरू होती हैं। जब हम बहुत ज़्यादा स्पाइसी या हॉट फूड खाते हैं तब हिचकियाँ आनी शुरू हो जाती हैं। या इमोशनल स्ट्रेस, जब हम इमोशनली स्ट्रेस लेते हैं तब हिचकियाँ आनी शुरू हो जाती हैं। तो ऐसा इसलिए होता है कि लंग्स और स्टमक को सेपरेट करने वाली जो मसल्स होती है, इसे कहते हैं डायफ्राम, कॉन्ट्रैक्ट होती है, जिसकी वजह से सडनली लंग्स जो है वो एयर खींचता है बाय माउथ। ये एयर जो है वो एंटर करती है वॉइस बॉक्स में। वॉइस बॉक्स की जो ओपनिंग होती है इसे कहते हैं ग्लॉटिस। ये सडनली क्लोज हो जाती है जिसकी वजह से हिचकियां आनी शुरू हो जाती है।